और पापड़ हाँ तो मदद मोबाइल दस्ता नहीं है इसलिए मोबाइल इधर गाड़ी उधर दस्ता इधर इधर हवाई देना दे रहा भाई ये दिखाए मछली से भी ज़्यादा ताकतवर है। हाँ ये दिखाए मछली से भी ज़्यादा ताकतवर है। मछली काटने वाले खुद खाते हैं। मैंने भी सही पकड़ा बंदे को हैं मछली से भी ज़्यादा ताकतवर है ये। मछली काटने वाले खुद का बोलना बेकार ये खाते हैं। ये 35 के बाद पता चलेगा। 35 के बाद पता चलेगा। 40 भी नहीं 35 के। मैंने 25 साल चबाया छोड़ दिया। थोड़ी दुआएं करिए भाई। जल्द से जल्द आज रात से छोड़ दो। ये तो नामुमकिन है नहीं बंदा अपने आप से जिद करे ना वो सारा दुनिया भी छोड़ सकते है। ये बात नहीं है। फिर जाए टंकी पे छलांग लगा लो। खत्म किया था ना प्रिवियस याद है कोटरी जो चढ़ा था वो लाउड का पट्टा वाला उतार के जो धुलाई वो नशा करने के लिए उसके बाद पैसे नहीं वो बोलते चार्ज दे गए।